आखिरकार मेरा पार्सल आ ही गया। आइए मिलके देखते हैं कि इसके अंदर क्या है। मैंने वाटा विटामिन सी जेल फाउंडेशन ऑर्डर किया था। सो ये डिस्काउंट के साथ और 4 डिफरेंट शेड के साथ अवेलेबल है। इसके रिलेटेड मैंने नेट पे बहुत अच्छे रिव्यूज़ देखे, सो सोचा एक मंगवा कर आपके साथ भी चेक की जाए। पैकिंग तो इनकी बहुत शानदार है, एज़ यू कैन सी। सो ये रही इसकी आउटर लुक। इस तरह ये एक बॉटल में है। सो लेट्स ट्राई। सो एक मैंने छोटा सा डॉट लगाया एंड यू कैन सी हाउ नाइसली ये अब्जॉर्ब होगी और स्किन टोन के साथ मैच होगी। सो ये था मेरा आपके साथ रिव्यू। यू कैन आल्सो